तो आज के इस सेशन में सभी का स्वागत। कल एक क्वेश्चन आया था कि अज़ूसपर्मिया के बारे में एक्चुअल क्या विचार करें। बहुत रेयर केसेस में एक्चुअल सक्सेस रेट देखने को मिलता है। जहाँ पे अभाव हो उसकी चिकित्सा होना वो असाध्य कैटेगरी में आता है। कोई अगर मॉर्फोलॉजिकल डिफॉर्मिटी हो, आघातज इतिहास हो, या फिर किसी जीर्ण व्याधि का इतिहास हो, जैसे जीर्ण ज्वर हो, रक्तपित्त हो, हिमेचुरियलिक, या फिर वेरिकोसील, हाइड्रोसील जैसे कंडीशंस हो, इन सभी का परिणाम स्पर्म्स पे आता है। तो ये मूल व्याधि का ट्रीटमेंट करने के बाद उसमें कई बार परिणाम देखने को मिलते हैं। तो हम इसको मैजिक ना समझें और हमने परिणाम दिया ऐसा ना समझें, क्योंकि इन सब चीज़ों में जो विजन होता है, जस्ट गो ऑन माने 1 डेढ़ 2 साल तक ट्रीटमेंट करने के बाद इन सब कंडीशंस को कंसीडर करते हुए इसमें कभी परिणाम आते हैं। चांसेस आर अकॉर्डिंग टू मी ओनली 2 टू 3%, 5% इतने ही चांसेस है। और बहुत मेहनत करने के बावजूद भी हमें यश के बारे में माने सक्सेस के बारे में हमेशा आशंका बनाई रहती है। हम तो हमारी ओपीडी में एक्चुअल पेशेंट्स को फ्रीली बोलते हैं कि आप ध्यान रखें कि इसका रिजल्ट अक्सर नेगेटिव ही आता है। ये आपका प्रारब्ध या संचित अगर फल अच्छा रहा तो इसमें बदलाव हो सकते हैं। लेकिन जो भी ट्रीटमेंट होती है इसमें वो एक्चुअल वृक्ष होती है, वाजीकर होती है। और जब धातु की वृद्धि होती है, शुक्र की वृद्धि होती है, तो उसके जो परिणाम हैं वाइटल ऑर्गन्स के पोषण के बारे में हो, लाइफ क्वालिटी के बारे में हो, या फिर धीधृति, स्मृति, बुद्धि, मेधा, कांति, बल, वर्ण, इन सब चीज़ों के ऊपर हो, तो वो हमेशा बढ़िया ही रहती है। इसलिए वो जो भी यत्न करता है या मनी स्पेंड करता है, उसमें से उसका एक भी रुपया एक्चुअल वेस्ट नहीं जाता है। तो सभी की सभी बातें जैसे कंसीडर करते हुए अज़ूसपर्मिया के बारे में सोचना चाहिए। फिर वो शोधन चिकित्सा हो या जीवनीय गण हो या चरकाचार्य ने जो गण बताए हैं, तो उसमें से वृक्ष से लेकर जीवनीय गण से लेकर बाकी जेनेटिकल डिसऑर्डर्स में यूज़ किए जाने वाले सभी दवाइयाँ इसमें काम करती हैं। तो हमने नशे का भी इसमें प्रयोग किया है। बहुत रेयर केसेस अभी तक के मेरी प्रैक्टिस में अबाउट आज़ूसपर्मिया बहुत बहुत मैं क्लियर रहता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी वो इतना कुछ करके आते हैं, मनी भी स्पेंड करते हैं, फाइनेंशियली, साइकोलॉजिकली काफ़ी वीक हो जाते हैं, तो उनको क्लियर बताना ज़रूरी होता है। ये सब क्लियरेंस देने के बावजूद कोई पेशेंट अगर समझो ट्रीटमेंट लेने के लिए रेडी होता है, तो हम सभी बातें बताकर ही उसको ट्रीटमेंट करते हैं। दूसरा ये क्वेश्चन था कि स्नोरिंग माने अर्थात जो भी खर्राटे होते हैं, तो उसके बारे में हम क्या सोचें? ऐसा एक क्वेश्चन कल ऑनलाइन सेशन में आया था। तो स्नोरिंग जो होता है वो धातु शैथिल्य है। जो स्वरयंत्र है उसमें अगर धातु शैथिल्य आ जाए तो फिर स्नोरिंग होता है। इट इज़ अ सिम्पटम ऑफ हार्ट डिसीज माने अर्थात इसमें
हार्ट का इन्वॉल्वमेंट, क्योंकि जो गला जो है, वो आशय जो है, वो एक्चुअल खून का आशय है। मैं हमेशा कहता हूँ कि यहाँ पे चाकू लगने के बाद और यहाँ पे गोली लगने के बाद एक्चुअल जान चली जाती है, क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा ब्लड सप्लाई होता है। सो द टाइटनिंग ऑफ टिश्यू इन दैट एरिया, माने हृदय के मांसपेशियाँ जितनी बढ़िया हो, स्वर यंत्र की मांसपेशियाँ उतनी ही बढ़िया रहती है, क्योंकि सर्कुलेशन की डिमांड बेड टाइम हो या फिर डे टाइम हो, वो फुलफिल करते हैं। मेह के वजह से, मेह डायबिटीज या हमारा मेह धात्वाग्नि मांद्य धातु शैथिल्य, तो उसमें भी एक्चुअली ये देखने को मिलता है। व्यान वायु की दृष्टि जो भी कारणों से हो, शारीरिक या फिर मानस, ये दोनों वजह से एक्चुअल उसमें स्नोरिंग देखने को मिलता है। डीएनएस डेविएटेड नाजल सेप्टम, जिसकी वजह से प्राण का पूरण नहीं हो पाता है, तब भी स्नोरिंग देखने को मिलता है, जिसमें शोधन, शमन, नश्य का प्रावधान हम करते हैं। साथ ही साथ कई बार उदावर्तजन्य संप्राप्तियां भी इसमें देखने को मिलती हैं। अब मॉडर्न के एस्पेक्ट से कई सारे डिसीजेस फ्रॉम ओबेसिटी, थायराइड, डायबिटीज, हार्ट डिसीज, विटामिन डिफिशियंसी, इन सब चीज़ों में स्नोरिंग देखने को मिलता है। कई बार इशू बहुत ही सीरियस होता है जब पेशेंट ओल्ड एज होता है और साथ ही साथ बहुत हेवी वेट होता है, तो इसमें अरेस्ट बैठने की जो भी बात है, कार्डियक अरेस्ट हो या फिर चॉकअप होने की वजह से, तो उसमें जान भी जाने की संभावना रहती है। जो गर्दन रिलेटेड पोजीशन है, उसके भी कई मैटर होते हैं, क्योंकि थोड़ा सा अप करके अगर हम गर्दन को रखते हैं, तो प्राण का पूरण या रेस्पिरेशन इजी होने में थोड़ी सी मदद होती है। तो ऐसी कई सारी बातें हैं स्नोरिंग की वजह से। हमने तो यहाँ पे जैसे नश्य के ऊपर काफ़ी ध्यान दिया है। अगर स्नोरिंग के बारे में मैं अगर ट्रीटमेंट करता, तो मैं वहाँ पे मेह और हार्ट डिसीज़, मेह यानी शैथिल्य, तो उसके ऊपर मैं ध्यान देता। तो चंद्रप्रभा भी यूज़ करता, प्रभाकर वटी, और त्रिधातु गर्भ पोटली हम यूज़ करते हैं उसमें। साथ ही साथ निशा अमल की, शिलाजीत, त्रिभंग, और उसी की भावनाएं दिए वाला निशा अमल की का जो योग है, वो भी हम यूज़ करते हैं। आदरणीय जमदग्नि सर का जो हार्ट डिसीज का फार्मूला है, जिसमें पथ्या है, विश्व है, कोष्ठ है, ये सब पुष्कर मूल है, तो ये सब जो रसवह स्तोत्रस के ऊपर और हार्ट के मसल्स के ऊपर जाने वाली जो भी चीज़ें हैं, वो हम यूज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा जो बात यहाँ पे यूज़ होती है वो ब्रह्मानश्य थेरेपी, जो शोधन नश्य है, हमने इन्वेंट किया हुआ, और ब्रह्मानश्य यूज़ करने के बाद एक्चुअल स्नोरिंग का जो प्रॉब्लम है, वो एक 15 दिन से 1 महीने में ऑलमोस्ट 90% लोगों का सॉल्व हो जाता है। तो ये सभी बातें हैं, आप भी शोधन चिकित्सा के ऊपर, शोधन नश्य के ऊपर ध्यान दें अबाउट स्नोरिंग। हार्ट के ऊपर ध्यान दें, आप श्रुंग भी यूज़ कर सकते हो, पोट्टलिकल्प लाइक हेमगर्भ भी यूज़ कर सकते हो। धात्वाग्नि मांद्य रहा तो लोह गर्भ पोट्टली भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ये सभी अभ्रक भस्म जो सबसे बढ़िया दवाई है, स्टमक से, हार्ट से रिलेटेड, रसवह स्रोत से रिलेटेड, और धातु जो वृद्धि है उससे रिलेटेड, तो उसका भी यूज़ अबाउट रेस्पिरेटरी डिसीज, रसवह स्रोतस, शैथिल्य, इन सब चीज़ों के बारे में काफ़ी अच्छा हो सकता है। तो ये था स्नोरिंग, जो बढ़िया सॉल्व हो सकता है आयुर्वेद में, हम अगर आयुर्वेद की दृष्टि से उसको देखते हैं। तो आज एक्चुअल जहर मोहरा एक ड्रग, ड्रग नहीं कहूँगा, सॉरी, दवाई या कल्प है,
जिसमें माणिक्य पन्ना, हम अक्सर बुधवार के दिन कोई कल्प पढ़ते हैं, तो आज मेरे सामने जो है वो जहर मोहरा है। तो माणिक्य है, उसमें पन्ना है, मोती है की पिष्टियाँ हैं और प्रवाल पिष्टि है, शृंग भस्म है और संगेश जो पिष्टि, कहरवा पिष्टि, सोना है और चांदी के वर्क, नारियल का चूर्ण, दरियाई नारियल का चूर्ण, आबरेशम कतरा और जदवार का चूर्ण 2-2 तोले, कस्तूरी और अंबर। दिस इज व्हाट जहर मोहरा स्पेशल नाम से टैबलेट आती है। काफ़ी सारी कंपनियों की आती है। किसी कंपनी का मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन आपको जहर मोहरा स्पेशल के नाम से वो मिलती है। वो एक्चुअल हाइलाइट हुई थी हमारी प्रैक्टिस में ड्यूरिंग कोविड। और एक वैद्य थे हैदराबाद में जो एक्चुअल श्वास के ऊपर, हार्ट डिसीज़ के ऊपर काम करते थे। तो हमारी नानी वहाँ पे गई थी, तो उन्होंने अबाउट पाल्पिटेशन फॉर द फर्स्ट टाइम जो मैंने देखा था आज 6-7 साल पहले, तो वो वहाँ पे देखा था कि उन्होंने जहर मोहरा की जो टैबलेट है ये वो दी थी उनको। और उसके मैंने हाइपरटेंशन के ऊपर काफ़ी अच्छे परिणाम देखे थे। तो मुझे जब से वो याद थी। और बाद में फिर कोविड सिचुएशंस में ये पोस्ट कोविड जो पाल्पिटेशंस थे, नींद नहीं आना या फिर बाकी दिक्कतें थी, अबाउट हार्ट रेट जो हेवी रहता था, तो उसके लिए हमने फिर जो भी हृदरोग फार्मूला था सर का, तो उसमें अभी तक के जहर मोहरा स्पेशल हम यूज़ करते हैं। जौहर मोहरा का उत्तम हृदय पौष्टिक और मस्तिष्क पौष्टिक योग है। हृदय की घबराहट, हृदय की कमजोरी, थोड़ा-सा चलने पर भी दम भरना, दिल धड़कना, निस्तेजता, स्मरण शक्ति का कम होना, कुविचार आते रहना, थोड़ा-सा विचार करने पर भी मस्तिष्क थक जाना, थोड़ा-सा विरोध होने पर भी मस्तिष्क का उत्तेजित या गर्म हो जाना, आदि विकृति पर जहर मोहरा केवड़े या गांव जवा के अर्क के साथ या दूध के साथ दिया जाता है। सन्निपात, मानसिक आघात, अति रजस्त्राव, आगंतुक आघात या वमन विरेचन आदि होकर शक्तिपात हो जाना आदि प्रसंगों में जहर मोहन गुण की वजह से जो बढ़ता है, तो उसको कम करने के लिए जहर मोहरा स्पेशल नाम की जो गोली है, वो पिष्टी है, वो काफ़ी बढ़िया काम करती है। तो अबाउट हार्ट डिसीजेस एंड फॉर हाइपरटेंशन, जो ये जहर मोहरा है, ये एक नंबर की दवाई है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो आपकी रूटीन प्रैक्टिस में। सो थैंक यू फॉर टुडे, और कल मिलते हैं। ऑनलाइन वालों के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन वालों के लिए प्रेजेंट है। थैंक यू।